बिल्डिंग छूटे नहीं, सभी बिल्डिंग भर गई। हवा का डायरेक्शन चेंज हो गया, फ्लो चेंज हो गया, 10 फ्लो तो पूरा एकदम भर गई। गार्डन तो आपका बच गया, लेकिन वो देख रहे हम लोग को नीचे मिलना पड़ गया ना। सर इधर वालों ने बहुत लोगों ने अभी अपने कपड़े बता